محمد وآل محمد وعلى علي ابن عمه كاشف غمه سيد الأولياء والأصيار أسد الله الغالب على كل ما الذي حبه فرزنا للحاضر والغائب مولانا بالستين نمير المؤمنين علي بن أبي طالب اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أولاده الطيبين الطاهرين المعصومين وجد الله على العباد التابين للخلق في جميع الآثار والأقطار ذوي المآثر والآثار خير القرون الذين يبين للناس مناهج الحلال والحرام أهل البيت المطهرين من الرس والآثام ورحمة الله وبركاته أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا صلوات الله صل على محمد وآل محمد وجل سب سے پہلے لو سب کے والد گرامی سید حسن مقصود و سید محمد شریف ان کے لیے اور اس خاندان کے تمام تر مرحومین کے لیے حاضرینوں قائدین کے مرحومین کے لیے پروردگار لو سب کے والد کو انشاءاللہ آخرت میں نورانی منزل عطا فرمائے گناہوں نے کبیرہ و صغیرہ سے پروردگار ایک فاتحہ Allah subhanahu wa ta'ala, who is the creator, He has created extreme balance in the entire creatures and the entire in Shia belief system, we believe in Adl. Adl has very different dimensions. It has different meanings. One of the meaning of Adl is justice. Yes. And another deeper meaning, rather than the justice, is a narration from the Prophet sallallahu alaihi wasallam. He's saying, بِالْعَدْلِ قَامَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضِ It's a very deeper meaning. It is due to Adl, the skies and heavens and earth are detained. They are sustained.
all the parts of the universe of the Allah moving in their orbits. So Adl has a deeper meaning. Another meaning of Adl, you can say equality. And what type of equality? Like all the human beings, they are equal in many rights, like air, like water, like food, like health. All the human beings, all the men, members of the human society, they are equal. But in ranks, in positions, all them are not equal. You cannot deal with them with equality. If you will deal with them equality, you are zalim. Because ranks are not equal, positions are not equal. Because the people, everyone is different from the other. Allah subhanahu wa ta'ala has created everyone unique. With his own capabilities, with his own capacities. And other meaning of Adl is like Imam Ali rasulullah sallallahu alaihi wasallam. He states that was a shay ala mawdaihi, to put everything on its right place. This is called as Adl. On the other hand, if you don't put everything on its proper and appropriate place, it is not Adl, it is Zulm. So this is why, due to the significance of Adl, we consider this Adl one of the pillars of Usul al-Din, the roots of the religion. Allah subhanahu wa ta'ala has too many qualities. In Dua Joshan Kabir we read at least 1,000 attributes, traits of Allah subhanahu wa ta'ala. But Adl is very, very important. This is a very deep and historical debate. I don't want to touch this debate. So we believe that Adl is one of the pillars of Usul al-Din. Usul al-Din means when you want to understand Islam, the reality, the essence of Islam, you have to go through, you have to understand these five pillars. Tawheed, Adl, Nubuwwat, Imamat and Qiyamah. Although Imamat is a part of Nubuwwat, it's not separate from the Nubuwwat. It's the gate of guidance till the day of judgment. So it's a continuation of the Risalah. The next point is the Islamic jurisdiction, Islamic rulings, the sources of these rulings are Quran, Sunnah, Ijma and Aql, with its own definition and explanation. So these four are the basic usul, the basic principles, the basis of Islamic rulings. And according to these four principles, what Islam is talking about, Islam talks about the balanced approach of life. But it is on the basis of these four pillars. So if you maintain balance in your life,
you will lead to the good life. You will lead to the prosperous life. Today, this morning time, we need Imam Hussain al-Islam. Why we need Imam Hussain? We need Imam Hussain to establish balance in all the levels of society. In the lecture levels, political levels, economical levels, all aspects of the society, we want to establish balance, adl. We need the leader like Imam Hussain salawat Allah. Here the last point which is important. Allah subhanahu wa ta'ala has created this mind very powerful, very energetic, very active. This mind can make difference in your life, in our lives, with one condition. If this mind is in your control, and it explores the greatness of the universe, then this mind will give you the opportunity and the power to understand how to establish adl in our lives. Salam Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Qul ya ayyuha an-nas inni rasulullah ilaykum jami'an. बहुत ही खूबसूरत आया मजीदा है. इसकी खूबसूरती कई इसके पहलू है. ये सूरह आराफ की आया मुबारक है. कल मेरा हबीब कह दो. मैं अर्ज किया कि बहुत ही जो बुनियादी तरीन इस्लाम के अहकाम हैं वो अल्लाह ने कल के साथ बयान किए हैं. तमाम तर हकीकतों को अल्लाह ने कुल से बयान किया है. इस कुल को समझना बहुत जरूरी है. एक पहलू तो यह है कि परवरदिगारा कुल का माना क्या है, कह दो. 332 टाइम्स 332 बार आया है ये कुल कुरान में, और सारी बातें कुल के जरिए. ऐ अल्लाह परवरदिगार, अब कुरान तो नाजिल हो गया, तो अब आप किसको कह रहे हो कुल? नंबर एक, कुरान नाजिल हो चुका और वो जो मुखातिब हैं वो भी इस वक्त दुनिया में मौजूद नहीं है बज़ाहिर. तो ये जो लफ्ज़ कुल है ये कोई मैसेज है. मुझे भी और हर उस साहिब ईमान को जो कुरान पे ईमान रखता है, जरा गौर तो करिए कुल क्यों है. कुल या अय्युहल काफिरून, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद. परवरदिगार, इस कुल की क्या जरूरत है? तो दो बातें मुझे समझ में आई गौर करने के बाद, वरना कह देता कुल हुवल्लाहु अहद की बजाय बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अल्लाहु अहद अल्लाहु समद, तो काफी था बज़ाहिर. नहीं, ये कुल ये बता रहा है कि हिदायत का निजाम अभी भी बाकी है, अभी भी सदाए कुल आ रही है, और कोई है जो सुनने वाला है जो बशरियत को हिदायत दे रहा है. बस जब तक ये कुरान है कुल का रेफरेंस जरूरी है, यानी मुस्तफा के बगैर तुम न कल समझ सकते थे न आज समझ सकते. सलावत पर मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. कुल या अय्युहन्नास,
अच्छा इससे ये भी बात होगी खुसूस साया मुबारका के अंदर कि ये फरमान फरमान मुस्तफा नहीं है, फरमान फरमान खुदा है, जुबान जुबान मुस्तफा है। और एक और कुल भी आपको सुनाता हूं, ये फरमान मुस्तफा नहीं है, हुक्म खुदा है, कुल्ला असअलकुम अलैहि अजरन इल्ला सलावत व मुहम्मद व अजर इनसे मांगो, किसी नबी ने नहीं मांगा, तुम मांगो। इसका मतलब है नबी ने अपनी ख्वाहिश से नहीं मांगा, अल्लाह का हुक्म फरमाया है। सलावत व मुहम्मद यहां क्या फरमाया कुल मेरा भी कह दो या अय्युहन नास, मुखातिब कौन है, सारी बशरियत, सारे इंसान, ए नबी सारे इंसानों को कह दो इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीयन, मैं तुम्हारे सबके लिए रसूल हूं। बस दायरा रिसालत खत्मी मर्तबत किसी एक मिल्लत के लिए नहीं है, किसी एक कौम के लिए नहीं है, जो चाहे मेरे मुस्तफा पे आ जाए इलाज पालेगा। एक बात इशारे से गुजरूंगा, तफसील का वक्त नहीं है। लफ्ज़े रसूलुल्लाह इन्नी इलैकुम रसूलुल्लाह वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल और बाकी दीगर मौकामात पर ये लफ्ज़ रसूलुल्लाह कुरान में 14 बार आया है। इसका मतलब है ये रिसालत 14 हिस्सों में आ गई। रिसालत को समझना है तो 14 पहलुओं में समझोगे तो ये वरना ये रिसालत। और मेरा अभी कह दो कि मैं तुमके सबके लिए अल्लाह का रसूल हूं, बस रिसालत है सबके लिए, कुरान भी है सबके लिए, आया सबको फायदा हो रहा है, सबको फायदा नहीं हो रहा। इस चिराग का फायदा किसको है, जो ऑन रखे या जो ऑफ रखे। इसका मतलब है फायदे के लिए ऑन रखना जरूरी है, इसका मतलब है इसका कनेक्शन जितना रहेगा ये काम करता रहेगा। जैसे कनेक्शन खत्म हो गया तो सफा क्या है, तारीख हो जाएगा। बस ये स्क्रीन उस वक्त तक काम करेगी जब तक ये कनेक्टेड है किसके साथ, उस मिसालत के साथ इसका ताल्लुक अल्लाह की है। मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में एक वाक्य लिखा है कि जनाब मूसा अलैहिस्सलाम गए एक बार किसी दरिया के किनारे, तो देखा कि एक दरख्त है और उसकी जो शाख है एक वो दरिया के अंदर है, तो उस दरिया उस टहनी के ऊपर शाख के ऊपर एक परिंदा बैठा है और वो परिंदा अल्लाह की तस्बीह में मशगूल है। सलावात व मुहम्मद अल्लाह सल्ले मुहम्मद, परिंदा अल्लाह के जिक्र में मशगूल है। तो अलबत्ता ये वाकया इसके पस मंजर में यह है कि जनाब मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दरख्वास्त की या अल्लाह कोई अपनी मखलूक में ऐसा दिखा जो तेरा सबसे ज्यादा मुखलिस मोती हो। अल्लाह अकबर, नबियों की ख्वाहिशें भी अजीम है और अल्लाह का स्टाइल भी अजीम है। इस कायनात में
ऐसी मखलूक दिखा जो तेरी इबादत में, तेरी इताअत में मुखलिस है, सिंसियर है। तो चले गए परिंदे से पूछा के तू कब से अल्लाह का जिक्र कर रहा है? उसने कहा जब से उसने जान दी है मैं अल्लाह का जिक्र कर रहा हूं। कहा इसमें कभी वक्फा आया है? उसने कहा नहीं। इसमें लज्जत इतनी है कि इसमें वक्फा नहीं आ सकता। इस अल्लाह के जिक्र में लज्जत इतनी है कि मैं जब से पैदा हुआ हूं अल्लाह ने वजूद दिया, मैं अल्लाह की याद में। उसने कहा तुम्हारी जिंदगी की बड़ी ख्वाहिश। मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा कि तुम्हारी जिंदगी की कोई बड़ी ख्वाहिश? उसने कहा एक है, एक ख्वाहिश है कि दरिया समंदर है आगे, तो मेरी ख्वाहिश है कि मैं इससे पानी पी सकूं। अल्लाह हुआ की बात, दरिया के किनारे है और ख्वाहिश है कि पानी पी सकूं। उसने कहा ये तो कोई बात नहीं है, ये तो बिल्कुल पानी तुम्हारे सामने है और जाओ जाके पी लो। कहा ख्वाहिश तो बहुत बड़ी है लेकिन दिल कहते हैं कि पानी ना पियो। अल्लाह अकबर, ये पानी ना पियो। तो पूछा कि ये क्यों दिल तुम्हारा कहता है कि पानी ना पियो? कहा मुझे खौफ है कि अगर मैंने अपनी चोंच में इस पानी का एक कतरा लिया तो वो जो लज्जत अल्लाह के जिक्र की है वो ही खत्म हो जाए। तो ये सौदा मैं नहीं करना चाहता। कहते ना हजरत इब्राहिम अला नबी अलैहिस्सलाम, ये अल्लाह के इम्तहान है खास अंदाज से। एक दिन सुबह सवेरे निकले तो एक आवाज आई, सुब्बुहुम कुद्दूस। इब्राहिम को इतनी लज्जत आई कि जब ये लफ्ज सुना ना तो उससे कहा कि एक बार फिर कहो। उसने कहा एक बार कह दिया काफी, कहा एक बार कहो, कहा फिर कीमत लगेगी। पहले तो बिला कीमत था, अब कीमत है। कहा क्या कीमत है? कहा अपनी जिंदगी की आधी नेकियां दे दो। अल्लाह वाले ऐसे होते, कहा ले दो आधी नेकी। उसने फिर कहा सुब्बुहुम कुद्दूस रब्बल मलाइकति वर्रूह। इतनी लज्जत आई कहा कि एक बार और। उसने कहा बाकी आधी भी दे दो। कहा ठीक है वो भी दे दो। आप कितना दे सकते हैं? 12 लाख के पास इट डिपेंड्स अपॉन यू। सलावत और मोहब्बत कहा वो बाकी भी आधी ले लो। दामन खाली हो गया। उसने कहा सुब्बुहुम कुद्दूस रब्बल मलाइकति वर्रूह। इतनी लज्जत थी इन जुमलों के अंदर कि इब्राहिम ने तड़प के एक बार फिर कहा कि एक बार फिर कहो। कहा इब्राहिम अब कीमत ज्यादा है। कहा मांगो क्या मांगते हो? कहा नबूवत देते हो? इस बात को समझना है। नबूवत देते हो? कहा कोई बात नहीं ले लो। फिर कहा सुब्बुहुम कुद्दूस जब कहा ना इस्माइल अलैहि सलाम तो अल्लाह ने मैसेज भेज दिया कि आज नबूवत के साथ साथ खुल्लत का ओहदा भी है। सलावत पर मोहम्मद वाले।
मानते हो या मल्ला से क्या मांगते हैं या अल्लाह दुनिया के सारे बैंक मेल हो जाए ये इसी तरह मांगते हैं और दुनिया की जितनी कोठियां हैं वो सारी मेरी बोले बस मेरे खजाने इतने हों कि बस खत्म ही हो देते हुए 50p इस इबादत में तो बुखल न करें बुलंद आवाज अल्लाह कब मिलता है अल्लाह इबादत से नहीं मिलता अल्लाह अबूदियत से मिलता है अल्लाह बंदगी से मिलता है जितना झुकते जाओगे उतना उधर से होता जाएगा। अब तारीख में हुआ है बड़ा अजीब सा काम, अब अल्लाह से मोहब्बत करने के लिए लोगों ने अपना अपना एक स्टाइल अंबिया यही समझाने के लिए आए, देखो अल्लाह को उस तरह उसकी इबादत को ना जैसे वो कहता है, दवाई वो खाओ जो के डॉक्टर दे दे, ऐसी बाजार से अपनी मर्जी से दवाई ना खरीदो वरना वरना भी ठीक है। लिहाजा एक सलावत पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। अब अल्लाह की इबादत करने के लिए तारीख में यह हुआ कि लोगों ने बुत बनाना शुरू कर दिए। अभी आप देखें तारीख में मौजूद है जैन मत एक मजहब है, उनके इबादत खानों में महावीर स्वामी का एक मुजस्मा है, वो खुदा तक पहुंचने का उसका वसीला करार देते हैं। आर्या समाज के जो हिंदू हैं उनके मंदिरों में भी दो बुद्ध तो मालूम हैं, दो नाम से श्री कृष्ण चंद्र साहब और राम जी का मुजस्मा जो है वो मौजूद है। इसी तरह एक मजहब है महात्मा बुद्ध, उन्होंने महात्मा बुद्ध के बनाए हुए, पूछते किसको है अल्लाह को, वसीले कौन से बनाए हैं जो अपने हाथों से बने, पूजना अल्लाह को है वसीला अपने हाथों से बनाना है। ये मामला आगे भी चला, हत्ता मसीहियत जो वाकई आसमानी दीन है, खुसूसन ये जो कैथोलिक लोग हैं इनके आज चले हैं चर्चेस के अंदर तो दो मुजस्मे आपको नजर आएंगे, एक हजरत मसीह अलैहिस्सलाम का और एक बीवी मरियम सलामुल्लाह अलैहा का। अपने दोस्तों ने भी कुछ इसी तरह के काम किए हैं, अली को खुदा बना के तो पूजना खुदा को है बनाया, बाबा अली तो किसी के सामने झुकता था, अली जिसका सजदा करता था वो खुदा है, जिसको अली सजदा करे वो खुदा है। लिहाजा खुदा को पूजने और उसकी इबादत के लिए वो वसीला और वो तरीका इख्तियार करो जो खुदा ने कहा है। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम के जमाने की कौम है समूद, नाम तो सुना है आपने, ये बड़े ताकतवर लोग थे, पहाड़ों के अंदर मकान बनाते थे और पहाड़ों को अपने हाथों से ऐसे चीरफाड़ कर लेते थे। जिस आदमी के पास इतनी ताकत हो वो कितना बड़ा फिरौन होगा। अभी अभी मुश्किल है, अभी इतना सा सीना होता है ऐसे खो
खोल कर चलते हैं जैसे इससे बड़ा कुछ इतना सा सीना है, ज्यादा से ज्यादा कोई एक आदमी कुर्सी मिल जाए तो इंसान जो है पता नहीं सलामत पर मोहम्मद तकबर की कोई हाल ही नहीं रहता। तो वो थे भी बाहर लंबी लंबी उम्रें, और उस जमाने में जाहिर है कि ये एग्रीकल्चर बहुत पावरफुल थी। तो हजरत सालेह अलैहिस्सलाम काफी अरसा जो है वो उस कौम में रहे लेकिन तबलीग नहीं की। और जनाब सालेह का ताल्लुक भी किसी बड़े कबीले से था, ये भी अल्लाह ने रखा है हिसाब किताब, किसी बड़े कबीले से हो कल को बात पहुंचाने का ना मुश्किल ना हो गई। लोग कहें यार ये देखो ये कहां से आ गया। तो बहरहाल मुख्तसर मैं आज करता हूं आपकी खिदमत में कि जनाब सालेह काफी असर रहे, और जब अल्लाह ने हुक्म दिया तो सबकी ना दावत की, ये नबियों का स्टाइल है, दावत करके मैसेज देते हैं। आपने भी दावत मैसेज देना हो तो दावत जरूर कर। दावत बाय से बरकत होती है तो मैसेज। अच्छा जी, दावत की इन बड़े बड़े इलाके के जो भारत पुराना थे उनको, और बुलाने के बाद जब दावत खाली उन्होंने तो कहा देखो मैं अल्लाह का नबी हूं, जिस तरह के मेरे बुजुर्ग हजरत नूह जो है वो अल्लाह के नबी थे, हजरत हूद जो है वो अल्लाह के नबी थे, तो ये जो है ना तुम मानते तो हो खुदा को एक लेकिन तुम गुनाह बहुत करते हो, तो बाज आ जाओ इन गुनाहों से। उन्होंने कहा मूद साले हम तो तुझे बड़ा अच्छा आदमी समझते, तुम्हें क्या हो गया, कैसी बहकी बहकी बात है। पैसे वाले लोग जो हैं वो फिर जब उन पे बात आए तो फिर वो प्लानिंग। अब उन्होंने क्या किया कि उस जमाने के जो मौलवी साहबान थे कुछ होते हैं ना फतवा लगाने वाले, उनको इकट्ठा किया, कहा कि यार इसको समझाओ जरा, लिहाजा महकमे का आदमी तलाश करते हैं। सलावत पर मोहम्मद और मेरी सलावत तुम्हारा। मैं मुख्तसर करूं आपकी खिदमत में के कहा कि ये साले जो है ना इसका दिमाग फिर गया, इसको तो बड़ा अच्छा आदमी समझते थे, ये अच्छे फैमिली का आदमी है, पता नहीं कैसे बातें कर रहा है। तो ये हमें आगे कहते हैं हम गुनाहगार हैं, और तुम हमारे बुजुर्गों को कहते हो। तो वो जो थे ना मौलवी साहिबान काहिन जो थे उस जमाने के, उन्होंने मिलके तो एक स्टेटमेंट दी। वो स्टेटमेंट ये दी कि देखो ये अगर ये गुनाहगार होते तो ये मुआशरे में इज्जत वाले तो ना होते, तो इज्जत का मयार क्या बना, दौलत। इज्जत का मयार क्या बना, ताकत। आज वो इज्जत ना रही, वो ताकत ना रही, वो सारी सारी कुव्वतें खत्म हो गई। आज भी इंसान ये समझ रहा है कि ये दुनिया की ताकत में इकट्ठी करने के बाद मैं इज्जत वाला हूं, नहीं इज्जत इसमें नहीं है, ये इज्जत दुनिया का इकतदार, दुनिया की ताकत तो वो है जो खत्म होने वाली है, रहने वाली चीज तुम्हारा किरदार है। सलावत पर मोहम्मद बस मुख्तसर करता हूं आपकी गुफ्तगू को। लिहाजा दीन से जो नतीजा लेना है अपनी जिंदगी के लिए अजीजान, उसका मुकम्मल रोल मॉडल आज अगर कोई देखना चाहे तो सैयद शुहदा इमाम हुसैन।
आज कंटिन्यूशन जो है रिसालत की उसे वाकया करबला को सिर्फ एक जहत से नहीं, वाकया करबला को जिस जहत से देखोगे आपको उस पर नजर आएगा, ये वाकया मुकम्मल नजर आएगा। मैं बस इख्तिताम की तरफ बढ़ते हुए एक वाकया अर्ज करके तो बात को खत्म करूंगा। कहते हैं कि हज के दिन थे तो एक खातून जो है वो खाना काबा का तवाफ कर रही थी, एक मर्द उसके पीछे पीछे था। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इस मंजर को देख रहे थे। एक मरहले पे उस खातून का हाथ ऊपर हुआ तो उस मर्द ने उस खातून के बाजू पे हाथ रखा, हाथ रखा तो अब करना ये हुआ खुदा का कि अब ये हाथ है, जम गया वहीं पे। मुश्किल पेश आ गई, ये मामला ले गए मक्का के काजी के पास, मसला हल ना हुआ। काजी ने पूछा कि अहले बैत में से कोई फर्द है या? अल्लाह कहा कि हुसैन इब्न अली काबा में है। बहरहाल मुख्तसर ये कि इन दोनों को ले गए वहां पे तो इमाम ने पहले काबा की तरफ निगाह की, थोड़ी देर के लिए दुआ मांगी, उसके बाद इमाम ने इन दोनों के जला किया। ये कितना बड़ा एहसान था हुसैन का। ये कितना बड़ा कर्म था इस करीम का। लेकिन अज़ादारों मैं कैसे बयान करूं कि मैदान करबला में जब सैयदुश्शुहदा जमीन करबला पे थे और आखिरी वक्त था और जालिम इमाम के बदन का लिबास भी लूट रहे थे, ऐसे में इमाम का हाथ कमरबंद के ऊपर आया कि कोई जालिम जो है उस कमरबंद को छेड़ना चाह रहा था, लेकिन जब वो हाथ सख्ती से हटा ना सका तो वो हाथ उसने काट दिया। ये वही खबीस था जिसपे हुसैन ने काट दिया। अल्लाह मैं क्या अर्ज करूं, अब्बास के बाजू काट दिए, अब्बास के हाथों को काट दिया ताकि इस्लाम की हकीकत ना पहुंच सके और ख्वातीन के हाथों को फंसे कैप्टन बांध दिया। अस्सलाम अलैका या अबा अब्दुल्लाह وعلى الارواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله ابدا ما بقيت على دارو یہ چہروں آ گیا آج لاکھوں انسان مولا حسین کے دربار میں حسین کو پرسا دے رہے ہیں میں آج باندھ کے عرض کروں گا اس بچی کا ذکر کروں گا پتہ ہے نا معلوم ہے शाम का जिंदान था, शाम के जिंदान में अल्लाहदारो कुछ बीबियां हैं जिनको अल्लाह की अमानत कहा गया है। पता है कि जब अमीरुल मोमिनीन का निकाह हुआ बीबी फातिमा के साथ तो पैगंबर ने फातिमा का हाथ अली के हाथ में दिया, कहा या अली ये अल्लाह की अमानत है। अर्ज करूंगा या अली सारी जिंदगी तो इस अमानत की बड़ी इबादत की, लेकिन उम्मत ने इस अमानत के साथ क्या किया। जब अली गुस्ल देने लगे तो अली की आह निकल गई, कहा या अली सब्र क्यों नहीं करते, कहा एक
के सकीना को आराम आ गया है, बीबी ज़ैनब उठी क्या के शानों को हराया, कहा सकीना रहाई के लिए हमारी तीन शर्तें। नंबर एक, एक ये है कि हमें को मकान दिया जाए जिसमें हम अपने शहादा को रो सके, जिसमें हम मजलिस वफा कर सके। यजीद एक घर चाहिए। उसके बाद दूसरी शर्त यह है कि हमारे लूटे हुए तबर्रुकात को वापस किया जाए। यजीद कहने लगा ये तबर्रुकात मैं कैसे लूं, कैसे वापस करूं, इसलिए कोई मालूम नहीं कि कौन कौन सी चीजें ले गया। अल्लाह डालो अभी कमरबंद का वाक्य आपने सुना। एक जालिम वो भी है, जब लूट मार मची तो आया वो जालिम, उसने देखा इमाम हुसैन के हाथ में एक अंगुश्तरी है, ये अंगुश्तरी बड़ी कीमती थी। इस जालिम ने निकालना चाह अंगुश्तर न निकली, तलवार के साथ उंगलियों को अल्लाह रे। बस आखिरी मंजर सुनिएगा, जब जाने लगे तो इतने में कहते हैं कि कुछ कुछ थैले आए। बीबी सैनब ने कुछ थैलियों को खोला, कुछ थैले